बारिश के मौसम में आलू की चाट, वो भी 1 चम्मच ऑयल में बनी हुई, मज़ा ही आ गया। तो चलिए बनाते हैं। पानी में नमक हल्दी डालकर आलू को बॉईल कर लेंगे। जब तक आलू बॉयल हो रहे हैं, चाट के लिए मसाला बना लेते हैं। पैन में धनिया, काली मिर्च, जीरा, दालचीनी, लौंग डालकर 2-3 मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे। ग्राइंडिंग जार में नमक, काला नमक, लाल मिर्च पाउडर और अपना रोस्ट किया हुआ मसाला डालकर ग्राइंड कर लेंगे। ठंडा होने के बाद आलू को भी छील लेंगे। 1 चम्मच ऑयल डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। इससे हमारी चाट बहुत ही क्रिस्पी बनेगी। अब इसे एयर फ्रायर कर लेंगे। देखिए कितने क्रिस्पी आलू बने हैं। अब इसमें डालने के अपना बनाया हुआ मसाला, हरे धनिया की चटनी, खट्टी मीठी इमली की सौंठ डालना मत भूल जाना। बस गर्मा गर्म सर्व